हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है फिर से हमारी न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में बताने वाले कि आप यहाँ पर ऑन इंस्टा एप्लीकेशन में रीमेंशन करने के लिए यहाँ पर जाते होगे तो आपका पर पहली बात तो आपको यहाँ पर राउंडेज में आपके यहाँ पर जो भी स्टोरी होगी वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पर आपको यहाँ पर जो भी यहाँ पर म्यूजिक होगा वो यहाँ पर म्यूजिक जैसे ही अपलोड करोगे तो उसमें यहाँ पर म्यूजिक यहाँ पर सुनाई नहीं देता। तो आप वहाँ पर इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक करना आज की इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बस कंप्लीट देखते रहना। तो आप वहाँ पर ऑन इंस्टा एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करना। आप वहाँ पर आज एक और एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पर बताने वाला हूँ जिसमें आप यहाँ पर एकदम राउंडेज में रीमेंशन भी कर सकते हो और किसी भी रील्स को अपनी स्टोरी पर शेयर कर सकते हो एकदम राउंडेज में। तो क्या करना है, आपको यहाँ पर यहाँ से बैक आना। सबसे पहले आपको यहाँ पर एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना वो आपको यहाँ पर बता देंगे। हमने यहाँ पर अपनी स्टोरी को मेंशन किया तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर रीमेंशन वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर ऐड टू स्टोरी जैसे ही करते हैं तो देख सकते हो पर अब हमारी जो स्टोरी है वो एकदम यहाँ पर राउंडेज में रीमेंशन हो जाएगी। यहाँ पर जो म्यूजिक रहेगा वो भी आपका पर प्ले होगा। तो इसके लिए म्यूजिक के लिए आपको पर क्या करना पड़ेगा, सिर्फ एक बार इसको यहाँ पर ऑफ कर देना, इसके बाद ऑन करना है। ऑन करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर स्टोरी को अपलोड करोगे तो आपका पर जो म्यूजिक रहेगा वो यहाँ पर प्ले होगा। यहाँ पर पहले एप्लीकेशन बताऊंगा किस तरीके से डाउनलोड करना है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी। जैसे लिंक पर क्लिक करोगे डायरेक्ट आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आ जाओगे। आने के बाद आपको यहाँ पर आयुष इंस्टा वाई की यहाँ पर एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का यहाँ पर लोगो यहाँ पर शो होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करना हो, अपनी इंस्टाग्राम आईडी को यहाँ पर लॉगिन कर लेना। आपको यहाँ पर रील्स को यहाँ पर शेयर करके दिखाते हैं एकदम राउंडेज में। तो जैसे ही आप यहाँ पर इस रील्स को शेयर करेंगे, ऐड टू स्टोरी यहाँ पर करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से एकदम राउंडेज में यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आ जाएगी। इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, दो सेटिंग को यहाँ पर ऑन करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना, होम बटन को यहाँ पर होल्ड करके रखना है। इसके बाद गो टू डेवलपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद मीटा कॉन्फ्रेंस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दोनों सेटिंग यहाँ पर दिख रही होंगी। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इन दोनों सेटिंग को यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर ऑन करना है। तो फर्स्ट सेटिंग को यहाँ पर सर्च करके आपको यहाँ पर दिखाते हैं। आपको फर्स्ट ऑप्शन को सर्च करना है, स्टोरीज मेंशन रीशेयर वीडियो स्टिकर। जैसे ही करोगे तो ये ऑफ होगा। इस ऑप्शन को ऑन करना। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन को और यहाँ पर सर्च करना है। आपको सेकंड ऑप्शन को सर्च करना है, स्टोरी वीडियो स्टिकर माइग्रेशन। जैसे ही सर्च करोगे ये ऑप्शन भी यहाँ पर टर्न ऑफ होगा। टर्न ऑन कर देना। ऑन करने के बाद इस एप्लीकेशन को यहाँ से रिफ्रेश करना हो और रिफ्रेश करने के बाद फिर से इसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। जैसे ही ओपन करोगे, ओपन करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर किसी भी रील्स को यहाँ पर शेयर करोगे तो वो यहाँ पर एकदम राउंडेज में यहाँ पर लगेगी। तो जैसे हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर इस स्टोरी को यहाँ पर लगाकर आपको यहाँ पर दिखाते हैं। तो यहाँ पर लोडिंग वगैरह एक सेकंड वेट करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एकदम यहाँ पर राउंडेज में आ जाएगी। किसी भी हमने PNG को यहाँ पर यूज़ नहीं किया। अब आप यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर किसी भी स्टोरी को रीमेंशन करोगे तो वो भी यहाँ पर एकदम राउंडेज में यहाँ पर शो होगी। तो जैसे हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आपको यहाँ से दिखा दे। तो हमने यहाँ पर इस स्टोरी को यहाँ पर मेंशन किया तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर रीमेंशन करके आपको यहाँ पर दिखाते एकदम यहाँ पर राउंडेज में यहाँ पर रीमेंशन होगी। तो आप यहाँ पर इस तरीके से अपने यहाँ पर किसी भी स्टोरी को रीमेंशन कर सकते हो विथ म्यूजिक के साथ, बिना PNG के। तो अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में।